क्या आपको इस तरह के म्यूजिक इफेक्ट चाहिए जो आपकी वीडियो को माइंड ब्लोइंग बना देगा? सिंपल से आपको कैपकट को ओपन करने के बाद आपको ऑडियो वाले ऑप्शन पे जाने का। ऑडियो वाले ऑप्शन में जाके यहाँ पे बहुत सारे म्यूजिक इसका लॉन्ग वीडियो में यूज कर सकते हैं, लेकिन आपको शॉर्ट वीडियो के लिए भी यहाँ पे मिल जाएंगे। स्टार वाले पे क्लिक करना है, देन यहाँ पे गाइस बहुत सारे म्यूजिक है जिसका आप यूज कर सकते हैं अपनी वीडियो में। मैं अपनी हर वीडियो के लिए यहाँ से ही गाइस म्यूजिक इस्तेमाल करता हूँ। ये ए से लेके जेड तक सारे और वीडियो है गाइस जिसका आप यूज कर सकते हैं अपनी वीडियो में। और हाँ गाइस, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देने गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।